Hello students, welcome to Easy Biology Tutorials, and now we are going to start with the Hello students, welcome to Easy Biology Tutorials, and now we are going to start with the new topic. Students, in the last video we basically discussed about the growth models, that what are the exponential growth, what are the logistic growth, which are the basic role models. And then we had a basic introduction about life history variations. सो स्टूडेंट्स हमें देखो ये आपको समझना होगा लाइफ हिस्ट्री वेरिएशंस के बारे में एक बार दोबारा से डिस्कस करते हैं. पॉपुलेशन इवॉल्व टू मैक्सिमाइज देयर रिप्रोडक्टिव फिटनेस और डार्विनियन फिटनेस दैट इज हाई आर वैल्यू. तो जो आर वैल्यू होती है, रिप्रोडक्टिव वैल्यू होती है, वो क्या होनी चाहिए? हाई होनी चाहिए. अंडर अ पर्टिकुलर सेट ऑफ सिलेक्शन प्रेशर्स ऑर्गेनिज्म इवॉल्व टूवर्ड्स द मोस्ट एफिशियंट रिप्रोडक्टिव स्ट्रैटेजीज. Some organism breed only once in their lifetime, that is specific salmon fish bamboo, while other breed many times, that is board most birds and mammals. So some organisms breed only once in their lifetime, and some can breed all over throughout their life or all the years or a specific season, and in this way some produce a large number of small sized offspring while other produces small number of large sized offsprings. So student, this is life history variation ki ya to organism small size ke bahut sare organisms bana lega ya large size ka ek hi organism bana lega. These facts indicate that life history of organisms have evolved due to limited abiotic and biotic components of their habitats. So any kind of environmental influence can lead to changes in the population interactions. So what are the basic population interactions that we are having? The first is organisms interact in various ways to form biological communities. Organisms interact in various ways to form a biological community. Basically students, we are having interaction between the two species, and they are known as the interspecific interactions. They includes the mutualism, competition, predation, parasitism, commensalism and emmensalism. So these are the various interactions that we are having. Name of the interaction, mutualism, both species are benefited. ठीक है, for example lichens. ठीक है, lichens के अंदर, mycorrhiza के अंदर mutualism है, both the species are benefited. Competition के अंदर होता है both species are harmed. जो competitors होते हैं वो एक दूसरे को क्या करना चाहते हैं, पीछे करना चाहते हैं और उनको harm करना चाहते हैं. Predation is one predator is benefited, other is harmed. So predator के अंदर एक को फायदा है, जो खा रहा है उसको उसको फायदा है, जिसको खाया जा रहा है उसको नुकसान है. Next is parasitism. Parasite is benefited and host is harmed. जो parasite है उसको नुकसान हो रहा है, उसकी growth, sorry, जो parasite है उसको फायदा हो रहा है, उसकी growth हो रही है, but जिसको खाया जा रहा है उसका क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है. Next is
commensalism, one is benefited and other is unaffected. Then next we are having emensalism, one is harmed and other is unaffected. Students, in parasitism, parasitism and predation commensalism, the interactive species live closely together. कमेंसलिज्म में क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म को ना ही नुकसान हो रहा है ना ही फायदा हो रहा है, जीरो, दिस इज जीरो, लेकिन एक दूसरे को क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है. स्टूडेंट्स, जैसे मैं कहीं पे भी ट्रेवल कर रही हूँ, आई एम ट्रेवलिंग बाय माई ओन व्हीकल, मैंने तो वैसे भी अकेले में जाना ही है, अगर कोई मेरे साथ जाएगा तो फिर उसका भी क्या हो जाएगा, फायदा हो जाएगा, मुझे ना ही फायदा होगा ना ही नुकसान होगा. अगर मुझे कोई फायदा नहीं हो रहा तो मुझे नुकसान भी नहीं हो रहा है. So this is the case. Next is emensalism. एक को नुकसान हो रहा है लेकिन दूसरे को क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है. जैसे हमारी बिजली की तार पे कोई क्या कर सकता है, किसी भी टाइप का एक अटैचमेंट कर लेते हैं जिससे हमारा बिजली का बिल ज्यादा आता है, उनको क्या आता है, उनको कोई भी बिजली का बिल नहीं आता, उनका जो भी बिजली का बिल है वो हमारी बिजली के बिल में अटैक हो जाता है. तो दैट इज द थिंग, दैट इज emensalism. सो इसके बारे में हम रीड करते हैं इन डिटेल, दैट what आर द डिफरेंट interactions. The first interaction is predation. In a broad ecological context, all the carnivores, herbivores are predators. तो जो carnivores हैं, herbivores भी हैं, या we can say the trophic level 3 वाले जो organisms हैं, they all are predators. About 25% of insects are the phytophagous. 25% of insects phytophagous मतलब वो plants को खाते हैं, plants के किसी भी part को खा सकते हैं, fruit, twigs, stem, leaves, किसी को भी. If a predator over exploits its prey, then the prey might become extinct. It results in the extinction of predator. Therefore, the predators in nature are prudent. So what is meant by the prudent nature? Suppose करिए students, जैसे कि birds eat worms. Birds eat worms. If worms are extinct, birds would starve and further they would also become extinct. So this is the case. Next is, if a predator overexploits its prey, then the prey might become extinct. It results in the extinction of the predator as well. Therefore, predators in nature are prudent. So, predators are prudent in nature. Next is importance of predators. Predators cannot control prey population. Basically, predators control the prey population, of course. कि अगर प्रेस की, अगर प्रीडेटर्स एक्सटिंक्ट हो जाएंगे तो प्रेस का हो जाएगा, पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगा. जैसे कि सपोज करो सारे टाइगर्स एंड लायंस का जाए एक्सटिंक्ट हो जाए, तो डियर्स का, जो हर्बीवोर्स का अमाउंट है वो ज्यादा हो जाएगा. इट विल क्रिएट एन अनबैलेंस इन नेचर. तो बेसिकली उनमें क्या हो जाएगा, कॉम्पिटिशन बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से इकोलॉजिकल इम्बेलेंस आ जाएगा. When certain exotic species are introduced in a geographical area, they spread fast due to the absence of the natural predator in the invaded land. Example, the prickly pear cactus introduced into Australia in 1920 caused a havoc by spreading. Later, this was controlled by introducing a cactus feeding predator moth. So, कई बार क्या होता है कि प्रेज भी नुकसान पहुंचाने लग जाते हैं, ठीक है? अगर प्रेज को खाने वाला कोई ऑर्गेनिज्म आ जाए तो वो क्या हो जाता है, बैलेंस मेंटेन हो जाता है. नेक्स्ट इज, predators are also used in biological control methods. We can use the predators in biological controls. Predator maintains species diversity in a community by reducing competition among the prey species. तो अब देखो, predator prey
जो रिलेशनशिप है दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप खुद ही इमेजिन करके देखो, गाय और भैंस जो है अगर ज्यादा हो जाएंगी अमाउंट में तो वो सड़कों पे घूमेंगी, सड़कों पे घूमेंगी तो वो एक्सीडेंट होने के चांसेस भी क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे. सो दिस इज अ प्रीडेटर प्रे रिलेशनशिप. प्रीडेटर्स आर इम्पॉर्टेंट टू मेंटेन द बैलेंस एंड नंबर ऑफ प्रेज इन अ लिविंग एरिया. फॉर एग्जाम्पल द प्रीडेटर स्टारफिश पिसेस्टर in the rocky intertidal communities of the American Pacific coast. In an experiment, all these starfishes were removed from an enclosed intertidal area. It caused extinction of over 10 invertebrate species within a year due to interspecific competition. तो उनमें क्या हो गया कि इंटर जो ये नेचुरल प्रे था, नेचुरल प्रीडेटर था, अगर उसको रिमूव कर दिया गया तो जिन जिन प्रेज के ऊपर ये फीड कर रहा था वो प्रेज क्या हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए, मर गए ड्यू टू कॉम्पिटिशन. ठीक है, सो दिस इज द थिंग स्टूडेंट्स. यही केस होता है कि बैक्टीरियाज, वायरसेस एंड पैरासाइट्स जो होते हैं वो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं. ह्यूमन बींग्स के लिए पैरासाइट्स भी इंपॉर्टेंट है. अगर पैरासाइट्स अटैक नहीं करेंगे ह्यूमन बींग पे तो क्या हो सकता है, ह्यूमन बींग्स की भी बहुत ज्यादा अमाउंट पॉपुलेशन बढ़ जाएगी. ऑल द ह्यूमन बींग्स विल बी हेल्दी, है ना. एंड इवेंचुअली क्या हो जाएगा, फिर सब में कॉम्पिटिशन होने लग जाएगा स्पेस के लिए, फूड के लिए, अदर थिंग्स के लिए, एंड ह्यूमन ह्यूमन बींग के साथ लड़ने लग जाएगा एंड इवेंचुअली इट विल गो डाउन. सो दिस इज द केस. सो प्रीडेटर्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर अस. नाउ डिफेंसेस ऑफ prey species to lessen the impact of predation. Camouflage. तो कैमोफ्लेज क्या है, एक बहुत ही अच्छा हम बोल सकते हैं कि मैकेनिज्म है जिसके थ्रू जो है वॉर्म्स एंड इंसेक्ट्स क्या कर जाते हैं, छुप जाते हैं. बिल्कुल सेम बैकग्राउंड जैसा कलर खुद का होके वो क्या कर सकते हैं, छुप सकते हैं. ऑफ सम इंसेक्ट्स एंड फ्रॉग्स सम आर पॉइजनस. तो कैमोफ्लेज जो फ्रॉग्स एंड इंसेक्ट्स हैं वो पॉइजनस भी होते हैं, हमें पता नहीं चलता, कई बार वो हमें काट जाते हैं. नेक्स्ट इज द मोनार्क बटरफ्लाई इज हाईली डिजास्टरफुल टू इट्स प्रीडेटर बर्ड. It is due to a special chemical in its body. It is acquired through its caterpillar stage by feeding on a poisonous weed. तो ये क्या हो गया कि मोनार्क बटरफ्लाई के अंदर एक हम बोल सकते हैं कि पॉइजन आ गया. वो पॉइजन उसने जो कैटरपिलर स्टेज के अंदर खाया था जिस लीफ को, उससे आया एंड उससे उसको नुकसान नहीं हुआ लेकिन उसमें क्या हो गया, पॉइजन आ गया. अब जो भी बर्ड उसके ऊपर फीड करेगी वो भी क्या हो जाएगी, फर्दर मर जाएगी. नेक्स्ट स्टूडेंट्स, वी आर हैविंग डिफेंस ऑफ प्रे स्पीशीज टू लेसन इम्पैक्ट ऑफ प्रेडेशन. थॉर्न्स होते हैं कई प्लांट्स के ऊपर, मोस्ट कॉमन मॉर्फोलॉजिकल मीन्स ऑफ डिफेंस ऑफ प्लांट्स, सो दैट हर्बीवोर्स उन पे अटैक ना कर सके. मेनी प्लांट्स प्रोड्यूस केमिकल्स जो हर्बीवोर्स को सिक कर देते हैं, उनके खाने में या डाइजेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं. समटाइम्स सम प्लांट स्पीशीज ऑल्सो सिक्रिएट सम एलर्जेंट्स. एलर्जेंट्स के केस में हमने ट्राइकोम्स को पढ़ा हुआ है कि ट्राइकोम्स आर कैपेबल ऑफ सिक्रिएटिंग द एलर्जेंट्स. फॉर एग्जाम्पल कैलोट्रोपिस. कैलोट्रोपिस प्रोड्यूस अ पॉइजनस कार्डियक ग्लाइक साइड, सो कैटल और गोट्स डू नॉट ईट इट, क्योंकि कैलोट्रोपिस के अंदर क्या होता है, नुकसानदायक हम बोल सकते हैं, पॉइजन होता है. दीज आर पॉइजनस सब्सटेंसेस. निकोटीन, कैफीन, क्विनीन, स्टायरीन, ओपियम आर डिफेंस अगेंस्ट ग्रेजर्स एंड ब्राउजर्स. तो ये बहुत सारी हर्ब्स के पास क्या होते हैं, ये सारे केमिकल्स होते हैं, निकोटीन, कैफीन, क्विनीन, जिससे वो क्या कर जाते हैं, बच जाते हैं. नेक्स्ट इज कॉम्पिटिशन. It is a process in which the fitness of one species is significantly lower in presence of the other species. Interspecific competition is a potent force in organic evolution. Competition occurs when closely related species compete for the same limited resources. Competition तब होता है जब closely related species same चीज के लिए लड़ते हैं. जैसे human beings are fighting for jobs,
फॉर फूड फॉर स्पेस फॉर एवरीथिंग एल्स. लेकिन इंटर स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन क्या, इंटर स्पेसिफिक इसी को बोलते हैं कि जो हम बोल सकते हैं मंकीज और ह्यूमन बींग्स के अंदर, अगर मंकीज या एप्स और ह्यूमन बींग्स के अंदर किसी चीज को लेकर कॉम्पिटिशन होगा, दैट इज इंटर स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन. सो कॉम्पिटिशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इससे हमें फिटनेस का पता चलता है. अगर कोई हमारे सामने कम्पीट करने वाला नहीं होगा तो हम क्या हो जाएंगे, बहुत ही ज्यादा वीक रह जाएंगे. ये तो हमारे इवोल्यूशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, कॉम्पिटिशन इन विच द ऑर्गेनिजम्स आर हार्मिंग ईच अदर, जिसकी वजह से ऑर्गेनिजम्स आर वेरी वेरी स्ट्रांग. नाउ देखो, अनरिलेटेड स्पीशीज कैन ऑल्सो कम्पीट फॉर द रिसोर्सेज. फॉर एग्जाम्पल, फ्लैमिंगोज एंड फिशेज इन सम शैलो साउदर्न अमेरिकन लेक्स कम्पीट फॉर जू प्लैंकटन. फिशेज और फ्लैमिंगोज को आप इस डायग्राम के अंदर देख सकते हो. ये क्या करते हैं, ये सेम चीज के लिए, जू प्लैंकटन्स के लिए क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से फाइट कर रहे हैं. नेक्स्ट इज कॉम्पिटिशन अकर्स इन द अबंडेंट रिसोर्सेज ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल, इन द इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन द फीडिंग एफिशियंसी ऑफ वन स्पीशीज इज रिड्यूस्ड ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ अदर स्पीशीज, इवन इफ द रिसोर्सेज आर अलॉट एंड अलॉट मोर इन अबंडेंस. तो इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन ऐसे ही होता है कि कई बार क्या होता है, हमारे पास कोई चीज है लेकिन हमें वही चीज चाहिए होती है जो किसी और के पास है. क्यों? उनकी उनके अंदर इंटरफेयर करने की के लिए. सो दिस इज द मीनिंग, दिस इज द नेक्स्ट मीनिंग, दैट इज नोन एज द इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन. नाउ एविडेंसेस फॉर कॉम्पिटिशन. Abingdon tortoise in the Galapagos Island become extinct within a decade after goats were introduced on the island due to greater browsing efficiency of the goats. So goats क्या हो गए स्टूडेंट्स, गोट्स ने सब हर जगह पे क्या कर लिया, हर जगह पे they ate up all the herbs and फिर Eventually, tortoise जो है वो क्या हो गए, extinct हो गए. ठीक है, so this was a competition. ठीक है, evidences of competition की different species ने same resource के लिए fight किया, one won and other did not won. Next, competitive release. Competitive release क्या होता है, it is the expansion of distributional range of a species when the competitive species is removed. Suppose करो अगर आप दो स्टूडेंट्स हो जो टॉप कर रहे हो, दो दो में से एक कोई किसी और स्कूल के अंदर शिफ्ट हो गया, तो दूसरा स्टूडेंट जो हमेशा सेकंड आता था वो क्या करने लग गया, टॉप करने लग गया. दैट इज द कॉम्पिटिटिव रिलीज. कि अगर सपोज करो काउज एंड बफलोज में से, काउज एंड बफलोज आर नॉट द राइट थिंग, हॉर्स एंड डंकीज की बात करते हैं. अगर हॉर्सेज वुड बी एक्सटिंक्ट तो डंकीज का जो पॉपुलेशन है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा. So Connell's field experiment. What was his experiment? On the rocky sea coasts of Scotland, there are two barnacle species. One is Balanus, that is larger and competitively superior, and other is Thalamus, that is smaller. This is such Thalamus, but in this CH is silent. So Balanus dominates the intertidal area and excludes the thalamus. When the Connell experimentally removed Balanus, thalamus colonized the intertidal zone. तो ये क्या हो गया, एक टाइप से कॉम्पिटिटिव रिलीज हो गया कि जो सामने वाले स्पीशीज थे, जो कॉम्पिटिशन करने वाले स्पीशीज थे, जब उनका रिमूवल कर दिया गया तो सेकेंड नंबर वाले स्पीशीज क्या हो गए, फैल गए. ठीक है, जैसे आपने डोरेमोन के अंदर भी देखा होगा, जियान और सुनियो होता है, जियान इज मोर फाइटिंग. तो जियान जब एक्सटिंक्ट हो जाता है तो सुनियो क्या कर जाता है, वो डोमिनेट हो जाता है. फिर नोबिता सुनियो को भी एक्सटिंक्ट कर देता है, उसके बाद उसके दो और दोस्त आते हैं जो वो डोमिनेट हो जाते हैं. सो इन दिस वे दिस इज द थिंग कि अगर कॉम्पिटिटर चला जाएगा तो दूसरा पर्सन होगा वो क्या कर जाएगा, वो आगे आ जाएगा. गॉज अ कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल. कॉम्पिटिशन का क्या प्रिंसिपल होता है स्टूडेंट्स, टू क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज कम्पीटिंग फॉर द सेम रिसोर्स कैन नॉट को एग्जिस्ट इनडेफिनेटली एंड कॉम्पिटिटिव इनफीरियर वन विल बी एलिमिनेटेड इवेंचुअली.
जैसे सपोज करो स्टूडेंट्स, अगर दो भाई बहुत ज्यादा झगड़ा कर रहे हैं तो पेरेंट्स क्या करते हैं, उन दोनों को सेपरेट कर देते हैं, उन दोनों को अलग कर देते हैं. दिस मे बी ट्रू इन द लिमिटेड रिसोर्सेज बट नॉट अदरवाइज. वो लिमिटेड रिसोर्सेज के लिए ट्रू हो सकता है जिसमें रिसोर्सेज ही लिमिटेड है. लिमिटेड रिसोर्सेज के केस में वी कैन एक्सेप्ट इट, वरना नहीं. ठीक है. स्पीशीज फेसिंग कॉम्पिटिशन में इवॉल्व मैकेनिज्म फॉर कोएग्जिस्टेंस रेदर देन एक्सक्लूजन. सो दिस इज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल. व्हाट इज मीन बाय एक्सक्लूजन? कंपीटिंग स्पीशीज one wins and other loses. One that loses is removed from that area or becomes extinct or is evolved for a separate mechanism. So this is Gauss exclusion principle for competition. So this was about the second jo hamari second type ki interaction hai, that is competition. Gauss competitive exclusion principle tells that it is the division of limited resources by species to avoid competition. Resource partitioning ki kya kar dete hain, jaise parents hain wo kya kar dete hain, partitioning kar dete hain ki 50-50 kar dete hain. For this they choose different feeding times or foraging patterns. For example, McEther showed that five closely related species of warblers living on a tree could avoid competition and coexist due to behavioral differences in their foraging activities. So this is also one thing. So competitive Gauss ka competitive exclusion principle says that ki do jo competing species hote hain wo ek sath nahi reh sakte, either they would go away or they would कट डाउन देयर इवॉल्विंग हैबिट्स, जिसकी वजह से वो सेम एरिया में को एग्जिस्ट कर सके. सो दिस इज द थिंग. ओके स्टूडेंट, सो दैट वॉज ऑल अबाउट टूडेज क्लास एंड दैट वॉज ऑल अबाउट टूडेज टॉपिक. इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द नेक्स्ट काइंड ऑफ इंटरैक्शन, दैट इज पैरासिटिज्म.